फैक्ट नंबर 1, लौंग को भूनकर एक चम्मच शहद के साथ खाने से काली खांसी, सूखी खांसी, सर्दी, जुकाम और बंद नाक में आराम मिलता है। फैक्ट नंबर 2, सुबह शाम 2 छुहारे खाने से कमर दर्द में लाभ होता है। फैक्ट नंबर 3, इलायची खाने से गले के दर्द में आराम मिलता है। फैक्ट नंबर 4, अंजीर खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। फैक्ट नंबर 5, आंवला सांस और फेफड़ों की बीमारी में फायदेमंद है। फैक्ट नंबर 6, सोने से पहले गुनगुना पानी पीने से गुर्दे साफ रहते हैं। फैक्ट नंबर 7, रोजाना किशमिश खाने वाले इंसान को जल्दी कोई बीमारी नहीं होती। फैक्ट नंबर 8, खाना खाने के बाद एक टुकड़ा गुड़ का खाने से खाना जल्दी हजम हो जाता है। फैक्ट नंबर 9, दूध में शक्कर की जगह शहद लेने से गैस नहीं बनती, पेट के कीड़े निकल जाते हैं। फैक्ट नंबर 10, रोजाना स्ट्रॉबेरी खाने से हार्ट अटैक का खतरा कम होता है।